जय श्री कृष्णा, जय माता दी। आपको पता है, अगर आप जल्दी खाना खा लेते हो तो वो बहुत फ़ायदा करता है। और मैं तो ऐसे भी 5-6 बजे अगर कुछ खा लेती हूँ तो रात को खाना खाती हूँ। पर आप पियो, जितना पी सकते हो। फ्रेश जूस हो गया, पानी हो गया, गर्म पानी हो गया। अगर आपको बहुत सुबह उठना है और अगर आपको कफ हो रही है तो सुबह सुबह आपको नमक वाला पानी थोड़ा गर्म पीना है और उसके बाद ब्रश करके उसको निकाल देना। आपकी जितनी कफ है सारी निकल जाएगी। थैंक यू।